সার্ভেটা করেছিলেন ইয়ে এই সার্ভেটাও হয়েছিল জয়েন্টলি রাবেতা আল আলম আল ইসলামি উইথ দ্য কোঅপারেশন অফ পাকিস্তান হাই কমিশন হিয়ার ইন বাংলাদেশ অ্যান্ড দ্য জয়েন্ট কোলাবোরেশন অফ স্ট্যান্ডার্ড পাকিস্তানি জেনারেল রিপার্টিশন কমিটি ইট ওয়াজ হেল্ড ইন 1992 অ্যান্ড অ্যাকর্ডিং টু দিস সার্ভে 2.38 লাখ স্ট্যান্ডার্ড পাকিস্তানিজ ইন 70 ডিফারেন্ট ক্যাম্প ইন 13 ডিস্ট্রিক্ট গেভ দিয়ার অপশন টু গো টু পাকিস্তান কম্প্রাইজিং 42,000 ফ্যামিলিজ অ্যান্ড after that survey on the colonial call of our late leader Al-Haj Muhammad Nasim Khan a batch of 325% comprising 56 families were repatriated from Bangladesh to Pakistan on 10th January 1993 they were rehabilitated in Pakistan in the province of Punjab in Mian Chinmay although that was an agreement signed between Nawaz Sharif and Khaleda Zia in 1992 on 12th August. And according to that declaration, on the very first phase, 3,000 families were to be repatriated. Mm-hmm. But sorry to say that till 2007, only 56 families have been repatriated out of 3,000 families. We don't understand what sort of agreement was that. That was a bluff for us, or that was something else. Long 36 years have passed. We, the standard Pakistanis, languishing in different 70 camps, their conditions are horrible and terrible. Mm-hmm. There is no privacy for the women folk, no sanitation arrangement, no education arrangement, no rehabilitation arrangement. You know, in 1972, we were given a house of 8 foot by 8 foot. In the long 36 years, our family population have increased, but the land has not increased. We are passing our days in a very oppressed and depressed way in a dinghy and shabby camps, although after the liberation, our all assets belonging, movable and immovable, were frozen, occupied by the local people here, and we have been concentrated in camps. So we appeal to all the human organizations, considering our pros and cons, to come forward with a helping hand to solve our long lingering issue of repatriation to Pakistan. Although, since 10 years back, we have been demanding a tripartite meeting from both the government of Pakistan, government of Bangladesh, in presence of nominee from SPGRC, to hold a conference and sort out the problem, how to solve this humanitarian, long, lingering problem. Although we are human beings, whatever we have seen in the camps, they are all horrible and terrible. A human being cannot live in such a condition. Mm-hmm. A family comprising 10 to 12% have been accommodated in 8 foot by 8 foot hut. Mm-hmm. আচ্ছা, টেল আস সামথিং অ্যাবাউট দ্য হিট সর্বশেষ অবস্থা এখন আজকের অবস্থা কোন জায়গায় আছে কোন জায়গায় আবি তো আপ তো আবি আই মিনিস্টার সাহেব মিনিস্টার সাহেব আই ফরেন মিনিস্টার জো এডভাইজার হ্যায় ও আই উন্হোনে কাহা কি কতুরি সাহেব সে হামারি বাতচিত হুই হ্যায় রিপার্টিশন কা কাম জলদি শুরু হোগা লেকিন জাহাঁ তক মেরি বাত হ্যায় হম সমঝতে হ্যায় কি ইয়ে আইওয়াস হ্যায় हम उस वक्त तक यकीन नहीं करेंगे जब तक कुछ देख नहीं लेंगे यहाँ शुरू हो गया आज 35 साल का जो अरसा गुजर चुका और 35 साल में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ जो नया एग्रीमेंट हुआ बिटवीन द टू गवर्नमेंट दैट वाज नॉट बिटवीन द टू पर्सन बट ऑफिशियली दैट वाज बिटवीन द टू गवर्नमेंट आप बोलिए और इस पीरियड में जो भी एग्रीमेंट हुआ व्हाट वेयर द एग्रीमेंट मेड दैट वेयर नॉट इम्प्लीमेंटेड इवन 5% ऑफ दैट आज अगर वो एग्रीमेंट भी इम्प्लीमेंट हो जाता तो मेरे ख्याल से ये मसला बहुत पहले जो हल हो जाता हमारा केस को जो है पोलिटिसाइज किया गया है वी आर द पॉलिटिकल विक्टिम और ये हमारे केस को लेकर उभय सरकार बोथ पाकिस्तान एंड बांग्लादेश दे आर प्लेइंग गेम विद अस छिली मिली खेला करते थे तरह मधुसूदन
যদি স্বেচ্ছায় থাকতো নোবডি ইজ ইউটিলাইজিং দ্য পলিটিক্যাল উইল পাওয়ার টু সলভ দিস হিউম্যানিটেরিয়ান প্রবলেম ইউ লগতা হয় কি হাম জো হ্যায় ইনসান নহীঁ হ্যায় হাম কিসি দূসরে জো না ফরকা সে জো না তালুক রাখতে হ্যায় ক্যাম্পো কি জিন্দগি হামারে জো না মুকদ্দর বন গিয়া হ্যায় আর ইয়ে সচ হ্যায় কি আগর উস জমানে মে হামারে আবা ও আজদাদ খুন দেকার আগর ইসে পাকিস্তান নহীঁ বনাতে তো পাকিস্তান নহীঁ বনতা তো বাংলাদেশ ভি নহীঁ বনতা जवाब भाई एक मिनट जरा सा हमको मौका दीजिए। असल में दरअसल बात यह है, सबसे बड़ा रुकावट पाकिस्तान की हुकूमत है और बांग्लादेश की हुकूमत है, दोनों ना सेंसियर हैं ना सीरियस हैं। अगर दोनों के अंदर सच्चाई आ जाए कि ये इंसान हैं, ये मानव हैं, ये आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, हव्वा के बेटे बेटियां हैं, तो ये आज मसला हल हो सकता है। मसले का हल देखिए, सिर्फ रिपेट्रेशन मसले का हल नहीं, रिहेबिलिटेशन मसले का हल नहीं, मसले का हल हो सकता है दोनों में हो, या रिपेट्रेशन में हो या रिहेबिलिटेशन में हो। हमारा हमारा एक मिनट है, पहले बात सुन लीजिए। हमारा मुतालबा अव्वल नंबर एक नंबर रिपेट्रेशन, ये अगर कहीं जाकर के रुकावट बने इतने लोगों की रिपेट्रेशन नामुमकिन हो, तब आप टेबल टॉक में बैठिए। आप क्या चाहते हैं, पाकिस्तान क्या चाहता है, बांग्लादेश क्या चाहता है, हमारा डिमांड है आपको क्या है, तो ये हम बैठ करके सैफरीकी मुजाकरात के जरिए इसको हल करेंगे। इसलिए कि हमारे कुछ लोगों के अंदर डिमांड है कि हम यहां बसेंगे, हम उनका भी एहतराम करते हैं जब्बार भाई जरा सबर से, हम उनके डिमांड का भी एहतराम करते हैं, लेकिन अब तक आपके माँ बाप एसपीजीआरसी बनकर आपकी परवरिश किया है, हम आपको बेयार और मददगार ऐसे नहीं छोड़ देंगे। अगर आप रहना चाहते हैं और बांग्लादेश में रहना चाहते हैं तो हुकूमत बांग्लादेश से हम अपने आदमियों की जमानत लेंगे कि मेरे आदमियों को किस तरह रखिएगा आप, ये हम जमानत लेंगे। इसलिए कि 35 साल तक एक एक दाना देकर एक एक कतरा बूंद गिरा के हमने आपके खलक को तर रखा और आपकी जिंदगी को चलने के काबिल बनाया, ये एसपीजीआरसी की मरहून मन्नत है। लिहाजा एसपीजीआरसी को यह हक हासिल है कि हुकुम आप अगर डिमांड करते हैं मेरी कोई औलाद, मेरा कोई बेटा, मेरा कोई भाई, मेरा कोई फर्जंद अगर ये डिमांड करता है कि हम बांग्लादेश में रहेंगे, तो ठीक है, हम आपके मुतालिबे को सर आंखों पर रखते हैं, हुकूमत बांग्लादेश से पूछेंगे, आई बांग्लादेश सरकार, ये मेरा आदमी आपके यहाँ रहना चाहता है, आप किस तरह रखेंगे, ये जमानत हमको दीजिए। इसलिए कि हमने पाला है, छत हमने फराहम किया, दाना हमने फराहम किया, पानी हमने फराहम किया, बिजली हमने फराहम किया, आपकी जान और माल इज्जत आबरू के तहफ्फुज की जमानत एसपीजीआरसी ने आज तक लिया है, मार खाके डंडा खाके हुकूमत से जंग लड़के आईनी कानूनी इखलाकी सियासी बैनुल अक्वामी मुल्की तमाम सूरत हाल से मुकदमा ये तो आईनी कानूनी तमाम चीजों से एसपीजीआरसी ने आपकी जान माल इज्जत आबरू तालीम आपको जिंदा रखने की जमानत एसपीजीआरसी ने लिया है। लिहाजा हुकूमत बांग्लादेश से हम पूछेंगे, हम हमारे साथ टेबल टॉक में बैठे कि मेरा 3 बंदे 10 बंदे 12 बंदे 20 बंदे 100 बंदे आपके मुल्क में रहना चाहते हैं, आप किस तरह रखेंगे उनको। इसलिए कि उन रजाकार जिन्होंने उन बंगाली रजाकार जिन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया, अगर उनको सियासी तहफ्फुज यहां हासिल नहीं है तो मेरे आदमियों को किस तरह सियासी तहफ्फुज हासिल हो सकता है। देखें उर्दू ही बोला, जैसे पाकिस्तान ने कभी भी सच नहीं बोला, ये पाकिस्तान का एक बड़ा असूल रहा है कि वो कभी सच नहीं बोलेगा, वो चाहे वो टोपी वाला हो, चाहे वो दाढ़ी वाला हो, बेगर दाढ़ी वाला हो, पाकिस्तान की हुकूमत का ये है कि हम सच नहीं बोलेंगे। अगर दूसरे मामले में बोलेंगे भी हम, तो कम से कम पाकिस्तान बनाने वाले के लिए सच कभी नहीं बोलेंगे।
आप देखिए खान अब्दुल गफ्फार खान, इसका नाम आपने सुना होगा, सीमांतो गांधी भी इसको बोला जाता था, सरहदी गांधी। ये सारा जिंदगी पाकिस्तान में लीडरी किया, पैसा खाया, सब कुछ किया, और जब ये मरने लगा तो बोला कि हमको दफन करना जलालाबाद में ले जाकर के अफगानिस्तान में। पाकिस्तान का 10,000 फौजी उसको सैल्यूट मारा और वो जाकर के दफन हुआ वहां। मेजर जलील जो पाकिस्तान के अगेंस्ट में फ्रंट लाइन पर था, उसका इलाज इस्लामाबाद में हुआ और वो इस्लामाबाद में मरा गवर्नमेंट लेवल पर। मगर नसीम खान साहब जो पूरा जिंदगी पाकिस्तान के लिए काम किया और पूरा जिंदगी पाकिस्तान के लिए सर्व किया अपना, उसके लिए इलाज का पैसा भी पाकिस्तान ने नहीं दिया। और इस तरह से लाखों आदमी हमारे यहाँ पर जो मर रहे हैं, जिसको पाकिस्तान ने तस्लीम नहीं किया, आज भी दिल से वो तस्लीम नहीं किया। जहां तक रिपेट्रिएशन का बात है, हम लोगों का अपना डिमांड जो है कि हम लोग रिपेट्रिएशन चाहते हैं, बिल्कुल, और इसको हम लोग इसको जब तक जिंदा रहेंगे इसको हम लोग बोलते रहेंगे। और इसको बोलने का वजह यह है कि 1973 से 1993 तक पाकिस्तान ने पूरी फैमिली को डिवाइड किया। किसी का बाप पाकिस्तान चला गया, किसी की माँ पाकिस्तान चली गई, किसी का भाई पाकिस्तान चला गया, किसी का शौहर पाकिस्तान चला गया, फैमिली डिवाइड हो गया है, फैमिली डिवाइड हो गया है। लिहाजा हमारा रिपेट्रिएशन होना जरूरी है, हर हालत में हमारा रिपेट्रिएशन होना जरूरी है। हम लोग रिपेट्रिएशन के लिए पाकिस्तान पर अपना डिमांड जारी रखेंगे। दुनिया में बहुत सारा ऐसा कौम है जो 200 साल, 100 साल, 50 साल, 40 साल, 70 साल, 80 साल से जंग कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है। हम लोग भी जंग करेंगे, जद्दोजहद करेंगे, स्ट्रगल करेंगे, हम लोग खुद मरेंगे। 35 साल हो गया बांग्लादेश में, हम लोग एक बस नहीं जलाया, हम लोग एक दरख्त को हम लोग नहीं तोड़ा, हम लोग आंदोलन किया, लॉन्ग मार्च किया, इंडिया के बॉर्डर में हम लोग गए, सेल्फ फॉर्मेशन बाई फायर हम लोग प्रोग्राम लिया है, लेकिन हम लोग बांग्लादेश का नुकसान नहीं किया है। हम लोग पूरा अमन तरीके से तहरीक चलाते हैं, करेंगे। एक ये मसला है, रिपेट्रिएशन के रास्ते में और भी बहुत सारा रुकावट है। ये पाकिस्तान का जो एम्बेसी यहाँ बैठा हुआ है, पाकिस्तान का सफीर जो यहाँ बैठा हुआ है, ये मुख्तलिफ जगह पर पैसा दे करके कुछ लोगों को कॉन्टेक्ट करके रखा। जैसे एक सीआर अबरार, वो ढाका यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, नाम ओपन बोलिए, नाम कोई डरने का बात नहीं है। जैसे वो हमारा नाम लेता, हम उसका नाम लेने में डरेंगे क्यों? ये सीआर अबरार को उसने कुछ पैसा देके खड़ा किया कि भाई तुम इसकी किताब लिखो, लाइब्रेरी खोलो इसके ऊपर। सीआर अबरार कभी एक रात भी इस कैंप में रहा? सीआर अबरार कभी भी एक ग्लास पानी पीने के लिए आया? सीआर अबरार कभी भी किसी बिहारी के मैयत में शामिल हुआ? एक गिलास पानी दिया, किसी को एक गिलास पानी दिया? वो सीआर अबरार हमारे मसले को क्या जानता है? वो कागज और कलम को चला रहा है पाकिस्तान के गाइडलाइन के ऊपर। ये अहमद इलियास अलफला का अहमद इलियास एनजीओ, ये एनजीओ है, इसको कोई अथॉरिटी नहीं है, कोई ऑथराइज इसको नहीं है, कोई हक नहीं है, कोई अख्तियार नहीं है कि ये पॉलिटिक्स करे। एनजीओ का काम है फलाह ही काम करना, मगर वो हमारे मामले में कभी यूएनएससीआर के साथ टांग अड़ाता है, कभी यूरोपियन कमीशन के साथ टांग अड़ाता है, कभी किसी के साथ करता है, कभी किसी के साथ करता है। तो ये सब के पीछे पाकिस्तान का हाथ है कि भाई इसको तोड़ करके टुकड़ा टुकड़ा कर दिया जाए, किसी से बुलवाया जाए कि हमको नहीं जाना है, किसी को बोला जाए कि हमको यहीं रहना है, किसी को बोला जाए कि साहब हम तो जाके अब क्या करेंगे वहाँ, हमको तो अब कुछ नहीं मिलेगा वहाँ पर। ये सारा कुछ पाकिस्तान का ये खेल शुरू है अभी। हम लोग इस तमाम कर्मकांडों को, ये तमाम पाकिस्तान एम्बेसी की एक्टिविटीज को मजम्मत करते हैं हम लोग, और साथ साथ हम लोग और एक चीज को कंडम करते हैं कि जब सैल्यूट मारा फखरुद्दीन साहब ने इसमें दिल्ली में, और सैल्यूट मारा जब एक दूसरे को उसने, ये भी सूदखोर, मैं क्या बोलते हैं अब जो अभी यहाँ का, ये फखरुद्दीन साहब भी और वो पाकिस्तान का शौकत अजीज भी, ये सब वर्ल्ड बैंक का आदमी, तो पाकिस्तान ने उसको तोहफा दिया एक सौ करोड़ डॉलर का गंदुम उसको गिफ्ट किया उसको, और जिसने पाकिस्तान के लिए अपने जवान बेटी को कत्ल करा दिया, हजारों हजार लड़की को हिंदुस्तान में लेकर बिक्री करवा दिया, जिसके तमाम बच्चों को जमा करवा दिया। बहुत सारी माँ ऐसी है जो अभी भी वेट कर रही है कि मेरा बच्चा वापस आएगा, मगर वो शहीद हो चुका है माँ, लेकिन इंतजार कर रही है। उसके लिए पाकिस्तान के पास दो कौड़ी नहीं है। वो सुनिया के लिए
जो कभी पाकिस्तान देखा नहीं है, वहां से नवाज शरीफ साहब ने 500 बच्चों को ला करके रिहेबिलिटेट किया पाकिस्तान। अभी हाल फिलहाल परवेज मुशर्रफ ने बहुत दिया उसको। अच्छा, हाल फिलहाल अभी हाल फिलहाल तो परवेज हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब ने बताया कि हाल फिलहाल अभी परवेज मुशर्रफ साहब ने उसको दिया। आप फलस्तीन ने कभी पाकिस्तान देखा नहीं, फलस्तीन ने उस फलस्तीन के लिए पाकिस्तान का झोला खुला हुआ, अफगानिस्तान का तोप हमेशा पाकिस्तान की तरफ था, और पाकिस्तान का आज सलामती जो है, पाकिस्तान का पूरा जो ये है सिक्योरिटी जो है वो थ्रेट है अफगान अफगान के वजह से, मगर उसके उस अफगानिस्तान को करोड़ों करोड़ मिलियन मिलियन डॉलर 100 ट्रक दे के आया, 100 ट्रक उसको 40 करोड़ डॉलर दिया, हमारे लिए कुछ नहीं है, तो हमको पाकिस्तान किधर ले जा रहा है ये पाकिस्तान को सोचना होगा। एक बार अगस्त 1979 जो बात आप पूछ रहे थे, महमूद साहब से भी आपने पूछा, जब्बार साहब से भी पूछा कि पाकिस्तान रिपार्टिशन क्यों नहीं कर रहा। अकॉर्डिंग टू आवर जो है ना कैलकुलेशन, आई मे बी रॉन्ग, पाकिस्तान में अभी भी 70 जो है करोड़ जो है बांग्लादेशी वहां पर बनाए, 30 लाख, ये 30 लाख वहां है। मुमकिन है कि ये सोचते हैं कि अगर आपके पड़ा पाकिस्तानी को वहां पलट लिया जाएगा तो उनको वहां से वापस भेजना पड़ेगा बांग्लादेश में। हम फॉरेन सेक्रेटरी के पास गए, सुन लिया, असल बात यह कि रुकावट कहां पर है रिपार्टिशन में, आपने ये सवाल किया था, दरअसल बात यह इसका सही जवाब पाकिस्तान के पास है, इसका सही जवाब पाकिस्तान के पास है कि आपने अब तक दोनों के पास है, पाकिस्तान बांग्लादेश दोनों, आपने मुआहदात किए, एग्रीमेंट किए, 325 आदमियों का तबादला किया, ट्रस्ट कायम किया, करोड़ों डॉलर उस ट्रस्ट में मौजूद है, और 1000 मकान तैयार है, आपने जमीन खरीदी हुई है मैसूर पाकिस्तानियों के नाम पर, इनके लिए शराख्ती कार्ड बने हुए हैं, सब कुछ तैयार है, रुकावट कहाँ है ये जवाब दीजिए आप, इसलिए कि जिन लोग जिनके पास चाबी है वही ने बता सकते हैं ताला कैसे खुलेगा, ताला कैसे खुलेगा। हम तो सफरिंग करने वाले हैं, हम तो मुसीबत के मारे हुए हैं। यहां भी हो हम पाकिस्तान का सिंधी इन लोगों का एतराज है कि सिंधियों को एतराज है आने में मैसूर स्टैंडर्ड पाकिस्तानी अगर आएंगे तो मुहाजिरों की आबादी बढ़ जाएगी। हमारे लीडर अलहाज मोहम्मद नसीम खान साहब ने लिख करके दिया, हमको अगर सिंध छोड़कर जहां भी आबाद कीजिएगा हम पर बाइंडिंग लगाइए, हम 50 साल तक उस घर को नहीं बेच सकते। हमारे आइडेंटिटी कार्ड जो हमें मिलेगा इसका तब्दीली के काबिल नहीं रहेगा ये किसी भी जगह पर, ये तमाम चीज और पंजाब का नक्शा बनाकर एक किताब भी उन्होंने छाप करके हुक्मरानों के हुकूमत के सरकार के तमाम टेबल तक पहुंचाया उन्होंने कि हमारा डिमांड ये है, हमारी फरमाइश ये है, हमारा मुतालबा ये है, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान जाना चाहते हैं हम, वफाक की अलामत है, हम सेंट्रल की अलामत है, हम सोबाइयत पर यकीन नहीं रखते हैं। अच्छा, आज हम इसको पूरा कर दें। हाँ, आज সবচেয়ে বড় সমস্যা কি যে মানুষ থাকতেছে সে মানুষের মতন থাকা, তারপর ওর মধ্যে রয়ে গেছে স্যানিটেশন প্রবলেম, হেলথ প্রবলেম, এডুকেশন প্রবলেম, বোরিয়াল প্রবলেম, সেফটি অ্যান্ড সিকিউরিটি, rehabilitation problem, and overall electricity, water. आप दो बार पानी खाएंगे दो बार यहाँ का तो आपको आपको डायरिया में हो जाएगा, आपको जाना पड़ेगा महाखाली। তারপরেও যে ঘর বাড়িতে আমরা থাকছি আজকের জন্য 1972 সন থেকে যে ঘরটা আমাকে দেওয়া হয়েছে 8 ফুট বাই 8 ফুট, উসমে হামারে সাথ हमारे तमाम आवाजात मिला के 10 से 12 अफराद पे मुश्तमिल हैं। आप यकीन कीजिए कि उसमें जो है ना एक इंसान रहने की जो गुंजाइश नहीं है, उसी 8 फुट बाय 8 फुट में वो खाना भी पका रही हैं हमारे माँ बहन, हमारे साथ जो ना हमारे बीवी भी हैं, बच्चे भी हैं, बच्चिया भी है, अगर लड़का का शादी किया है उसकी बहू भी उसी में है, तो उसमें प्राइवेसी नहीं है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो अभी जनावा कैंप में है जहाँ पे 4,500 खानदान 25 से 30,000 जो अफराद रहते हैं उनके लिए बैतुल खुला सिर्फ 100 आदद है,
100 piece only. And out of 100, 50% is out of damage. Toilet. और 4,500 खानदान के लिए सिर्फ जिन्हें 50 पीस जिन्हें टॉयलेट है, आप अंदाजा कर सकते हैं कि सुबह का माहौल कैसा होता होगा जब आदमी को नेचुरल कॉल होता है। बहुत सारे लड़के या लड़कियां, मर्द या बूढ़े औरत या मर्द, वो कपड़े में जो ना रफाजत हो जाता है, उसको ये मौका नहीं मिलता कि हम टॉयलेट तक पहुँच सके। বাংলাদেশ সরকারের পক্ষ থেকে এটা সিটি কর্পোরেশন আজ পর্যন্ত, হালাঙ্কি ঢাকা সিটি কর্পোরেশন কা ইয়ে ওয়ার্ড নম্বর 44 হ্যাঁ, লেকিন ঢাকা সিটি কর্পোরেশন অথরিটি আজ তক ইয়ে দেখনে নেই আয়া কি ইস প্লট মে কোন লোক রহতে হ্যায়, উনকা সাফাই কা ইন্তজাম হো ইয়া না হো, উনকা জো হ্যায় না পানি কা নিকাশন হো ইয়া না হো, उनका जो ना जो गार्बेज होता है ये कैसे जो साफ सफाई किया जाए, आज तक उन्होंने नहीं देखा। हम लोगों ने अपने लोगों को सैनिटेशन वर्कर को रख कर उनका इंतजाम किया है, उसको हम लोग जो ना अपने तौर पर जो है ना चंदा उठा के मुआवजा देते हैं। जबकि जितना भी कैंप्स है सारे बांग्लादेश में, ये तमाम का सुपरविजन रिस्पेक्टिव जो ना डिसीज के अंडर में है। तो ढाका सिटी कॉरपोरेशन का जो ये कैंप है जो मोहम्मदपुर या ढाका में है, इसका जो है ना टोटली अंडर द कंट्रोल एंड सुपरविजन ऑफ डिप्टी कमिश्नर ढाका। हाँ, सिटी कॉरपोरेशन एक काज करे, एक काज करे सिटी कॉरपोरेशन कि कोनो कोनो समय बुलडोजर नहीं आसे दुईटा घर के भांगे दे। हाँ, ठीक नीचे के जना है माइक चल, सॉरी। हाँ, कोनो कोनो समय बुलडोजर नहीं आसे दुईटा चारटा घरटा के भांगे दे, एटाई काज करे सिटी कॉरपोरेशन। আজ পর্যন্ত একদিন মচ্ছরের দাবাই নিয়ে আসেনি, পানি আমরা কিভাবে পাচ্ছি এটা পাবে না, আমরা তো এই সরকারি পার্টি সে যেতে পারে। হ্যাঁ, কিন্তু এখানে একদিন আমাদের সঙ্গে বসে রোজা খুলতে পারে না। হ্যাঁ, তো এক ছোটা সা রেকর্ড কর লিজিয়ে, বাকি তো খতম কর কিজিয়ে, খতম কর ভি রহে হ্যায় আপ লোগ। আগর হামারে আবো আজদাদ ইয়ানি হামারে ইয়ে লোগ বুজুর্গ লোগ, ফাদার অর ফোর ফাদার, ইন লোগ গলতি আগর নাহি করতে तो पाकिस्तान नहीं बनता, और पाकिस्तान अगर नहीं बनता तो परवेज मुशर्रफ, जियाउल्लाह, नवाज शरीफ ये लोग कभी पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर नहीं हो सकता। जितना आदमी पाकिस्तान के लिए रोया है और जितना कत्ल हुआ है, हमको इस बात का और हमारे जैसे बहुत सारे आदमी को इस बात का डर है कि इस आंसू में पाकिस्तान का खात्मा नहीं हो जाए, वो सैलाब की तरह बह न जाए पाकिस्तान। ये आखिरी हमारी बात है। तनवीर भाई, यहाँ एक गुजारिश करेंगे हम जरा सा। भैया बाबू जरा सा पार लो ना, बहुत चीज के एसपी जार्सी घेराव कर दे। हाँ, अकुन हो बे एक तो जेदीन बीते टाइम से हो बे हमी घेराव कर बो, बात दी बोना। हाँ, तो अकुन অনেক এদিকে ওদিকে করে এখন খুব অ্যাক্টিভ হয়ে গেছে। খান সাহেব যখন ইন্তকাল হলো তো এরা মনে করছিল কি এসপি জাতি শেষ, একবারে অত অ্যাক্টিভ হলো কি বলার মতন নয়। কিন্তু আল্লাহ রহমত, আমাদের কোনো দিন নাই আল্লাহ রহমত থেকে আমরা আবার অর্গানাইজ হয়ে এদেরকে হতে দিলাম না, আর হবেও না ইনশাআল্লাহ তাআলা। রাইট, নসিম খান সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহ, আগে উনি রেলওয়ে জন্য চাকরি করতেন, হি ওয়াজ এ গার্ড, হি ওয়াজ হোল্ডিং এ প্রাইস পোর্ট ইন রেলওয়ে। আফটার দি লিবারেশন হি ওয়াজ পুট ইন টু সেন্ট্রাল জেল, সেখানে কিছুদিন থাকার পরে সেখান থেকে উনার জন্য ভাবনা একটু জন্য চেঞ্জ হলো, আর উনি সোচা কি হাম সেন্ট্রাল জেল সে নিকল কর আপনে মজলুম মহসুর পাকিস্তানিও কা খিদমত করেঙ্গে। আর ইসি কে মকসদ রাখতে হুয়ে অন দি মোটো সার্ভিস টু ম্যান ইজ সার্ভিস টু গড, ইস মোটো কো লেকর ও বাংলাদেশ কে মুখতলিফ ক্যাম্পো কা দৌরা কিয়া উনোনে, আর দৌরা করনে কে বাদ এসপি জিআরসি মে উনকি শমুলিয়ত শুরু সে নেই থি, লেকিন উনকা অ্যাক্টিভিটিজ কো দেখতে হুয়ে
उनके हरकत व सकनात उनके पहलू को देखते हुए हम लोगों ने, हम मजलूम और मैसूर पाकिस्तानियों ने अपनी रहनमाई के लिए उनको ज़बरदस्ती खींच कर एसपीजीसी में लाया। वो आने को तैयार नहीं हो रहे थे, इसलिए कि हमारा कम्युनिटी, जो बात सच है वो ज़रूर बोलेंगे कि इलिटरेट कम्युनिटी है, तालीम की कमी हमारे अंदर है, तालीम की बुबास बहुत कम है। बहुत असरार करने के बाद एसपीजीसी उस ज़माने में जेनेवा कैंप में 5 नंबर सेक्टर में जो बनाया गया था, वहाँ से मुंतकिल करके यहाँ लाया गया और नसीम खान साहब को ज़बरदस्ती हम लोगों ने इस प्लेटफॉर्म में एज ए लीडर उनको लाया। लाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो हत्ता के अपने बीवी बाल बच्चों को भी तर्क कर दिया था। वो तकरीबन 12 महीना में 11 महीना बांग्लादेश के मुख्तलिफ अजला में, जहाँ जहाँ मैसूर पाकिस्तानी कैंप है वहाँ वो रहा करते थे, इसी दफ्तर में वो सोया करते थे, यहीं का पानी और यहीं का खाना वो खाया करते थे। आम सी जिंदगी उनकी थी, शाहाना जिंदगी और ठाट बाट उनका नहीं था, जबकि उनको हर किस्म का जो ऑफर दिया गया मुख्तलिफ जराए से, मुख्तलिफ डिप्लोमेटिक चैनल से, कि वो स्टैंडर्ड पाकिस्तान के मसले को जो छोड़ दें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कौमियत को जो है सौदा नहीं किया, उन्होंने कौम को जो है नहीं बेचा। अपने तमाम तर जिंदगी उन्होंने इस कौम के बेहतरी के लिए, फायदे के लिए उन्होंने सर्फ कर दिया। हत्ता के ईद और बकरीद का नमाज वो घर छोड़कर कभी जिन्हें ढाका, कभी चाटगाम, कभी मयमनसिंह, कभी खुलना में गुजारा करते थे। हत्ता के ऐसा भी हुआ है कि एक मरतबा प्रेस क्लब में उन्होंने ईद का नमाज पढ़ा, हम लोग भी उनके साथ थे। उनकी तमाम लाइफ, तमाम जिंदगी मैसूर पाकिस्तानी के फलाह बबूदगी के लिए उन्होंने सर्व कर दिया और बिलाख उन्होंने तालीम की तरफ तवज्जो दिया, तालीम को जो है फ़रोग देने की कोशिश की। अपने हयात में अब तक वो 7 स्कूल को कुछ अच्छे ढंग में बनाने में कामयाब हुए, जिसमें जेनेवा कैंप में भी एक स्कूल है, रंगपुर के सतह पे है, चाटगाम के सतह में है, खुलना में है, आजमजी में हॉस्पिटल, एक राबिता अस्पताल था जेनेवा कैंप के बाजुई में गजनवी रोड में, उनको भी उन्होंने चालू किया था। वोकेशनल ट्रेनिंग का इंतजाम भी उन्होंने ही किया, जो आज तक चालू है। बहुत सारे मैसूर पाकिस्तानी के बच्चे और बच्चियाँ जो तालीम हासिल करने के बाद, SSC का तालीम हासिल करने के बाद वहाँ कंप्यूटर ट्रेनिंग, मोटर ड्राइविंग और बहुत सारे मुख्तलिफ ट्रेनिंग वो वहाँ से हासिल करते हैं। आखिरी अयाम में वो रंगपुर के इब्न सीना, रंगपुर के इस्लामिक बैंक कम्युनिटी अस्पताल में 2005 28 अगस्त को इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए वो रुखसत हो गए। आगे मास्टर साहब कि चार मर्तबा उनको हज नसीब हुआ, लेकिन यहां से रंगपुर जाने के लिए किराए के मोहताज रहते थे। यहां से रंगपुर जाएंगे बीवी बच्चों से मिलने 2-3 महीने के बाद, तो इसके लिए किराए 200 टाका के मोहताज होते थे वो। लेकिन अल्लाह ताला ने उनके कौमी खिदमत को ऐसा कबूल किया कि 4 मर्तबा हज शाही खानदान में बादशाह वक्त सऊदी अरब के बादशाह ने उनको मदु किया और 4 मर्तबा हज अल्लाह ताला ने करवाया उनसे। और नवाज शरीफ साहब से इस्लामाबाद में उन्होंने मुलाकात की, लोगों ने शिकायत की कि नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की, कुछ अपने लिए मांग लिए होते। कहा कि हमने कौमी काम के लिए आए हैं, मुझे कौम के लिए मांगना था, मैंने अगर दामन फैलाया तो कौम ही के लिए फैलाया, अपने आल औलाद और बीवी बच्चा और अपना दोस्त अहबाब के लिए, अपना साथियों के लिए उन्होंने कभी नहीं फैलाया किसी के सामने। और ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी जनवा गए वो, ब्रिटिश गए वो और तमाम दोस्त अहबाब उनका अमरीका से लेकर यूरोप तक, एशिया से लेकर यूरोप तक उनके दोस्तों की हलका बहुत वसी है। इन वसात पजीर हलके के अंदर कभी उन्होंने अपने लिए एक पैसा का कोई खत, कोई खतूत, कोई टेलीग्राम, कोई फोन ऐसा नजीर नहीं है। कोई नहीं बता सकता कि उन्होंने अपने इलाज के लिए या अपने बीवी के इलाज के लिए या अपने बच्चों के लिए कभी उन्होंने एक पैसे का सवाल किया हो। ये हम तो उनके साथ 20 साल से हम हैं, ये 25 साल से हैं, ये शुरू से हैं, ये तमाम लोग शुरू से हैं, लेकिन आज तक कोई नहीं बता सकता। इसीलिए हम नसीम खान की जात पर, नसीम खान की आन पर,
आज जो मसला, आज जो हम यहाँ इकट्ठे बैठे हुए हैं, ये कहाँ के थे अल्लाह ही बेहतर जाने, हम कहाँ के हैं अल्लाह ही बेहतर जाने, लेकिन हम मुख्तलिफ जगह से आकर, ये नसीम खान की मरहून मन्नत है कि हम आज एक प्लेटफॉर्म पर हैं और कौमी कॉज को अपना कॉज बनाकर पूरी दुनिया के सामने, पूरी दुनिया के सामने आज इशू है। और पाकिस्तान से ये नसीम खान के मुतालिबा को, अधूरा मिशन को हम पूरा करने के लिए आज एक जगह बैठे हैं। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। ये तो परवेज मुशर्रफ से देखा था। हाँ जी, छवि असद। परवेज मुशर्रफ ने क्या बोला? परवेज मुशर्रफ से जब मुलाकात हुई ढाका में हमारी 2002 साल में, ना 2002 साल में होटल सुनार गांव में 30 जुलाई, तो हम तमाम लोग वहां मौजूद थे। तमाम हकीकत को वो सुने, नसीम खान साहब जो ना बोलते बोलते तमाम हकीकत को आंसू से जो तर हो गए वो, साथ ही साथ उनके तमाम चीज को सुनने के बाद परवेज मुशर्रफ साहब भी जारो कतार रोने लगे और बिलाखिर उन्होंने नसीम खान साहब के कंधे पर इस किस्म से हाथ रखा, आप तस्वीर में शायद देखेंगे यही पोज है उनका, और हाथ रखकर उन्होंने कहा अंग्रेजी में थ्राइस, मिस्टर खान लीव दिस मैटर टू मी। उन्होंने परवेज मुशर्रफ साहब तीन मरतबा ये अल्फाज अदा किया। हम लोग ये समझने से कासिर हैं कि हम लोगों ने अपना मसला तो उनके ऊपर छोड़ दिया, बकौल उनके, वो पता नहीं हमारा मसला किन के ऊपर छोड़ा। आज पर्यंत तो एक चिट्ठी उत्तर देना, आगे आगे आज तक उन्होंने एक खत का भी हमारा जवाब नहीं दिया। बेनजीर भुट्टो भी था ना, बेनजीर भुट्टो तो मतलब हम लोग से खिलाफ था, लेकिन उसके बावजूद उस चिट्ठी का जवाब आता था, नवाज शरीफ का चिट्ठी का जवाब आता था, समझा कि नहीं। इसहाक खान, गुलाम इसहाक खान ने चिट्ठी का जवाब दिया, लेकिन जवाब नहीं दिया तो परवेज मुशर्रफ साहब क्यों, आप ऐसा वादा किया, वो वादा ही क्या जो वफा ना हो सके। सब ठीक है, बोलें बोलना ना, अपना की बांग्लादेश तो मिनिस्टर छिलो, अपना सबसे फ्रीडम एकटा जिनिस आज के अभी को तो ভালো কাপড় পরে পরে নিলে, जितना अच्छा कपड़ा हम पहन ले, मेरे पास जितना भी पैसा हो, लेकिन हम ऐसे करके नहीं चल सकते। दूसरा, हमारा आइडेंटिटी यहाँ पर नहीं है। तीसरा, इंडिपेंडेंस नहीं है हमारा, हम अपने जुबान में जो ना अपने जो ना बात नहीं कर सकते हैं, अपने बच्चों का मुस्तकबिल हमारे पास यहाँ नहीं है, लिखने पढ़ने का जो ना सुजुग सुविधा नहीं है, जहाँ कहीं भी हमारे बच्चे तालीम हासिल करने के लिए जाते हैं दे हैव टू फेस डिस्क्रिमिनेशन। चाकरी के क्षेत्र जो है एक ही कथा, अगर पता चल जाए कि ये लड़का पढ़ने वाला या जो नौकरी करने वाला या बिहारी है, उसको वहां से जो ना फौरन हटा दिया जाएगा। और अगर कोई जन काम कर रहा है डे लेबरर में भी, तो उसके साथ इम्तियाज बरता जाता है, कम पैसा देकर जो उसे मजबूरी में उसे काम लिया जाता है। तनवीर भाई एक मिनट, तनवीर भाई, आपको अपनी जबान से इतनी मोहब्बत थी कि जब जरूरत पड़ा तो आपने खून देके शहीद मीनार बना दिया, ठीक उसी तरह हमको भी सोचिए, हमको भी उतना ही मोहब्बत है अपनी जबान से जितना आपको, हमको उससे कम नहीं। हाँ, न जाओ, आज आज चकमा अपना भाषा बोल रहा है, उसको आप मना नहीं करते, आज उर्दू का गाना सुन रहे थे, कहते हैं कि हिंदी गाना सुनते थे, तो मेरे कहने की बात यह है कि हिंदुस्तान में 35 जबान बोली जाती है। अभी आप अगर कारोबार करते हैं किसी के साथ, ये हमारे साथ एक साथी बैठे हुए हैं जो कारोबार करते हैं, आप अगर कारोबार करते हैं किसी पे पैसे चढ़ गया उधार धार वगैरह लेते लेते, आप अगर ज्यादा दबाव दे करके मांगा, भाई मेरा भी जो कारोबार अभी स्टॉप हो गया, बिल्कुल चलने के काबिल नहीं है, कुछ दो आगे से जो है आपके पास है उसमें से कुछ दो आगे बढ़ाओ, अगर ज्यादा आप तोल कलाम किया तो फिर एक सवाल है, आपने 71 में कितने बंगालियों को मारा, वो भी हजारों आदमियों के बीच में, पूरा मार्केट के बीच में, क्या जवाब है इसका, इससे किसका क्या ताल्लुक, ये तो फेस जो करते हैं उसी से पूछिए ना। जनेवा कैंप में चले आने के बाद दो आदमी दिन भर घूमता, अभियान चला जोतुबानी का जो अभियान चला है, इसमें मेरा 70 कैम्प को जो ना उखाड़ फेंकने का जो ना फिनिश कर देने का जो ना मतलब है कि उन लोगों ने प्लान ले लिया था, तो हमको आप अपने घर में तो नहीं रहने दिया, आज जब कैम्प में कंसंट्रेट किया वहां भी रहने नहीं दे रहे, तो हम कहां जाएंगे बोलिए। आखिर में हम लोगों ने 70 कैम्प को दोबारा हाईकोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट से रीट लेकर इसको बचा कर रखा, फिर 27 फरवरी को सब रीट वाला कागज दे दिया, ठीक है।
কোনো জেনারেশন গ্যাপ আছে যে আপনাদের যে চিন্তা আর এখনকার যারা বেড়ে উঠছে ধরেন ইন এজিয়া এদের মধ্যে চিন্তার কোনো ভিন্নতা আছে না আপনাদের মধ্যে? কুছ কুছ তো হোগা, নিউ জেনারেশন যো হ্যায় উসমে তো কুছ চিন্তা হোগা, ইসলিয়ে কি ও দেখ রাহা হ্যায় कि हमारे बाप दादा जिस किस्म से जिंदगी गुजार रहा हमारा उसमें मुस्तकबिल नहीं है, हमारा उसमें फ्यूचर नहीं है। हम सही तौर पर जो लिखा पढ़ी का जो सुजुक होना चाहिए वो हम नहीं पा रहे हैं, सुजुक सुविधा नहीं पा रहे हैं, उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन है। लेकिन एक पॉइंट पर फिर वो लोग भी डिटरमाइंड है कि मेरा माँ बाप का जो फैसला होगा, जिधर उनका रुख होगा उस तरफ मेरा भी रुख होगा, फ्रस्ट्रेशन है। अगर कहीं पर माँ बाप से बगावत भी कर जाए कि नहीं माँ बाप अगर पाकिस्तान जाते हैं हम यहाँ रहेंगे, ये भी कोई इसीलिए मैंने पहले अर्ज किया था आपसे कि जो लोग बांग्लादेश में रहना चाहते हैं एसपीजीआर से ही हुकूमत सरकार बांग्लादेश सरकार से जमानत लेगी, मेरे आदमी को किस तरह रखेगी सरकार, ये हमने ऑप्शन रखा। तो वो जो बैठक के बारे में कहा गया था सैफ फरीकी मुजाकरात त्रिपटाइट मीटिंग, उसमें से वही जो हमारे नायब सदर साहब कह रहे हैं वही है कि अगर जो ना उस मीटिंग से ये डिसीजन होता है कि मेरा रिपोर्टेशन होगा आप रिपोर्टेशन शुरू कर दीजिए, अगर वहां से डिसीजन आता है कि कुछ रिहेबिलिटेशन हो कुछ लोग रहना पैकेज डील हो कैसे आप रखेंगे, किस तौर पर रखेंगे, क्या यही कैंप की शक्ल ढेलापीर एक मेरा एक अपील है तमाम जो है ना बैरूनी ममालिक से भी, वाकई अगर जो लोग मुखलिस हैं और ये अंदाजा करते हैं कि हम लोग भी इंसान हैं तो एटलीस्ट इंसानी हमदर्दी के तहत आगे बढ़ें और इस खालिस इंसानी मसले को हल करने की कोशिश करें, वरना एक दिन हर मुसलमान का जो हम लोग गिरेबान पकड़ेंगे कम अज कम क़यामत के दिन, इसलिए कि आपके ऊपर भी जिन फर्ज आयद होता है। हदीस में है कि एक पड़ोसी को अगर जो भूखा सो जाता है तो पड़ोसी उसे जिन जिम्मेदार होगा, तो आप भी मुसलमान हैं और हम भी मुसलमान हैं, एक मुसलमान का हैसियत और इस किस्म से आज जो ना गुजर हो रहा है, अगर कल हमारा जो हशर नशर इसी किस्म से हुआ तो हम तो हशर के दिन जरूर आपका गिरबान पकड़ेंगे कि मेरे हाल के लिए आपने अपने तौर पर क्या कोशिश किया हमारे लिए। बहुत से फैमिली मिक्सअप हुआ है, बंगाली मतलब की लड़की भी हमारे पास आई है, बिहारी लड़की भी जो बंगाली के पास गई है, कम है, वेरी रेयर है, रेयर होने की वजह है हमारा जो माहौल है हमारा जो कंसंट्रेशन एरिया है इसमें अच्छे लोग जो नहीं आना मांगते नहीं, और भी बात है इसलिए इसकी वजह है कि एक तो हमारे पास अगर हम किसी की जन बंगाली लड़की को अपने बहू बना के हम लाते हैं तो मेरे पास अलग जन सेपरेट कोई रूम है नहीं जहां हम उसे एकोमोडेशन दे सके, जहां से अच्छा जन फैसिलिटी दे सके, जहां अच्छा जन मतलब उसको माहौल दे सके, ये एक प्रॉब्लम है। और मेरी लड़की जिस माहौल से यहाँ पर से जा रही है वो बाहर में जाकर जिन्हें एडजस्ट नहीं हो सक रही है, लॉन्ग 35 ईयर्स हो गया है वो इस माशरे में जो ना अपने आप को जो है 35 साल से जो है घेराव पा रही है, बाहर जाने के बाद उसको एडजस्ट होने में या बाहर से जो लड़की यहाँ पर आती है उसको एडजस्ट होने में इट इज डिफिकल्ट फॉर देम। तारपरे आरेकटा साइकोलॉजिकल ये दुकान पार्ट जितना आप देख रहे हैं ये हमारा बिजनेस नहीं है, ये हमारा दुकान नहीं है, हमारा आदमी उसमें कर्मचारी हिसाब से जो है काम कर रहा है, दैट ऑल बिलोंग्स टू बंगाली पीपल हियर। और नंबर टू जहाँ तक टैक्स की बात है हम आपको पहले बता चुके हैं कि हम कैम्प में रह रहे हैं एंड एज पर जनरल कन्वेंशन वी आर सपोज टू गेट ऑल सॉर्ट्स ऑफ बेसिक एम्यूनिटीज एंड बेसिक राइट, लिहाजा हमारा कोई टैक्स नहीं है। आप इलेक्ट्रिसिटी जो देख रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी का बिल हम पेमेंट नहीं करते हैं, इसलिए कि एज पर जनरल कन्वेंशन जो बात हम पहले बता चुके हैं आपको, गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश हैव सेटल्ड अस हियर, हैव रिहैबिलिटेटेड अस हियर फॉर अ टाइम बींग, फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, जब तक हम यहाँ पर रहेंगे हमको पानी की सहूलत, रिहाइश की सहूलत, खाने पीने की सहूलत, बुनियादी जो सहूलत है ये आपको हमको फराहम करना होगा, बिकॉज वी आर लाइक ए प्रिजनर। गवर्नमेंट को फराहम करना, इसको मिनिस्ट्री ऑफ रिलीफ एंड डिजास्टर मैनेजमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश एंड डिप्टी कमिश्नर ऑफ रिस्पेक्टिव एरियाज आर सपोज टू लुक आफ्टर आवर ऑल अफेयर्स। तो बांग्लादेश में तो दुनिया का सबसे ज्यादा एनजीओ है, हमारे नहीं। तो एनजीओ आपको मदद करते हैं? देखिए अभी एट द मोमेंट
No NGO has come forward with a pure heart and pure mind, except a few. Except a few, and that is countable in fingers. 2005 साल में only in Geneva camp, Plan International and their partner organization यहाँ आया है. कुछ education का sector, कुछ health का sector, वो लोग देख रहा है, लेकिन it is insufficient. 2000 के पास क्या आगे नहीं है? नहीं. क्यों? They knows better. आप अगर ये देखला के लिए सुने, आप देखिए, in 1986, this is for your example, in 1986 there was a fire havoc and entire Geneva camp burnt into ashes. ये जितना भी कैंप देखने सब जनों जलकर खाक हो गया था. A very few NGOs came forward in those days to reconstruct all these buildings. No, Nasim Khan sir. Out of that, for those who have less concern, Caritas and the rest इस्लामिक हाई कमिश्नर्स वो लोग आके इसको दोबारा तामीर किया ऑन द प्ली एंड रिक्वेस्ट ऑफ लेट लीडर अलहाज मोहम्मद नसीम खान. आया घर बना दिया चला गया. हुआ तो 86 में जो आग लगा था हुजूर, और जिसमें जो तमाम जो घर जल गया था, डिफरेंट एनजीओ या ब्रिटिश हाई कमीशन या जो सऊदी एम्बेसी पाकिस्तान एम्बेसी मिलकर इसके जो सहयोगिता में घर बनाया, बांग्लादेश सरकार से जो एक झोपड़ी बनाया, ओनली वन. कैन यू इमेजिन दिस, ऑन द साइड ऑफ द बांग्लादेश गवर्नमेंट द रिकन्स्ट्रक्शन ओनली वन हट एंड द रेस्ट वेर कंप्लीटेड बाई द डिफरेंट एनजीओ और द डिफरेंट एम्बेसीज हियर इन बांग्लादेश. स्टिल जो बात अभी इन्होंने कहा, 13 फरवरी को आग लग गया जेनेवा कैंप में. इट वॉज जिन्होंने ब्रॉडकास्ट ओवर जिन टेलीविजन न्यूज पेपर आप तक जितने 59 फैमिलीज 2007 जी, जिसको कि आप भी देख कर आए हैं, अभी भी वो लोग जो है खुला आसमान के नीचे जिंदगी गुजार रहा. ये हमारी जिंदगी है, ये हमारी लाइफ. अभी 20 घर 4 आदमी मर गया था. क्या नाम है ये मोड़ापाड़ा कैंप में, मीरपुर सेक्शन नंबर 12. एक बार मतलब एरकम गोलमोल हो गए पूरे. तारपरे हमरा अनेक जगह थी के चेष्टा करे हमारा किसी घर टा बनिए 42 घर बनाया. 20 घर अभी पड़ा हुआ है, 2 साल से अभी नहीं बन पा रहा. तो दुनिया भर का एनजीओ का हाथ पांव पकड़ रहे हैं, इधर लिख रहे हैं उधर लिख रहे हैं, लेकिन अब तक नहीं बन पाया है. वो लोग भी खुला आसमान के नीचे पड़ा हुआ. अगर एनजीओ वाकई जो काम करता तो ये अभी जैसे बताया कि जो वहाँ जो 22 घर बाकी है, 59 घर जो जनवा कैम्प में बाकी है, ये तो कम अज कम सब एनजीओ को हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन दिया इन रिटर्न. तो कोई बात कोई तो आते और आकर उस घर को गवर्नमेंट अगर इंटरेस्टेड होता है किसको. तनवीर भाई, इस चीज का ख्याल रखिएगा. आपसे हम पूरी कम्युनिटी की तरफ से गुजारिश कर रहे हैं, आपसे और आपकी पूरी टीम से, कोई ऐसा आदमी के इंटरव्यू जिससे कौमी कॉज को नुकसान पहुंचे. लेकिन सुनिए, इसलिए कि 2-4 दलाल कद्दर कोने में बैठे हुए हैं, वो हो सकता है आपको हाईजेक कर ले या पूरा प्रोग्राम को हाईजेक कर ले. एक मिनट, तो इससे पूरी कौम को नुकसान होगा. जब नुकसान होगा, जब आ निकलेगा, तो तमाम बद्दुआ आपको तमाम पुण्य मिलेगा. सब आदमी लपेट लाएंगे. हम हर जो से गुजारिश है बस अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू आशा भाषा से सभा के धन्यवाद ज्ञापन करती भाई. अच्छा भाई के थैंक यू सर. आपको तो खिला पिला नहीं सके.